तो दोस्तों अगर आपके पास एक वन प्लस कंपनी का स्मार्टफोन है, वन प्लस कंपनी के स्मार्टफोन में अगर आप लोग किसी को कॉल करते हैं, कॉल करने के बाद अगर आपको आवाज़ सुनाई नहीं देती है या फिर आगे वाली पर्सन को आपकी आवाज़ सुनाई नहीं देती है, इस प्रॉब्लम को आप लोग किस तरीके से ठीक कर सकते हैं आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसके लिए इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो देखिए, इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको आपके स्मार्टफोन में सेटिंग ऑप्शन ओपन करना है। जैसे आप सेटिंग ऑप्शन ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको नीचे की साइड में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप एंड परमिशन का। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको सबसे ऊपर नज़र आता है ऐप मैनेजर। बहुत सारे स्मार्टफोन में ऐप मैनेजर का ऑप्शन अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, आपको सर्च करना है ऐप लिस्ट लिख के। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे 3 डॉट्स के ऊपर आपको क्लिक करना है, शो सिस्टम और ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और थोड़ा सा आपको नीचे ना यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा कॉल मैनेजमेंट का। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे स्टोरेज वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, क्लियर कैच वाली ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लियर डाटा वाली ऑप्शन पे क्लिक करके ओके प्रेस कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आएगा सिस्टम मैनेजमेंट का। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। नीचे की साइड में एक ऑप्शन है बैकअप एंड रीसेट। इसके ऊपर जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है रीसेट नेटवर्क सेटिंग। अगर आपके स्मार्टफोन में नेटवर्क सेटिंग का ऑप्शन आपको दिखाई नहीं दे रहा है, आप लोग सर्च भी कर सकते हैं। इसके ऊपर जैसे आप लोग क्लिक करोगे, नीचे की साइड में एक ऑप्शन है रीसेट सेटिंग। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, आपके स्मार्टफोन का पासवर्ड वेरीफाई करना है। उसके बाद आपको आपके स्मार्टफोन को रिस्टार्ट करना है। उसके बाद 101% आपका प्रॉब्लम ठीक हो